कठफोड़वा पक्षी सर्दियों के लिए बेहद अनोखी तैयारी करता है। यह एक सूखा पेड़ चुनता है और उसमें ओक के फल को सुरक्षित रखने के लिए खास छेद बनाता है। हर छेद इतनी सावधानी और समझदारी से बनाया जाता है कि न तो वह बड़ा हो जिससे फल ढीला होकर गिर जाए या दूसरी चिड़िया उसे चुरा ले, और न ही इतना छोटा कि फल टूट फूट जाए। ये पक्षी एक ही पेड़ के तने में 50,000 तक छेद कर सकता है, जो इसकी मेहनत और धैर्य का प्रतीक है। इन छेदों में ओक के फल जमाकर कठफोड़वा सर्दियों के कठिन दिनों को आराम से काट लेता है। ये प्रकृति का एक अद्भुत उदाहरण है, जो हमें मेहनत और सूझबूझ से अपनी समस्याओं का हल निकालने की सीख देता है।